दोस्तों ये देखिए छोटा बकरा है और इधर देखिए अभी रात का टाइम है और रात को लगभग 8 बजे हैं और सारे बकरे बकरियों ने चारा खा लिया है और इसे देखिए अलग से दिया गया है छिलका खाने के लिए। चने का और गेहूं का, मसूर का, यह सब मिक्स छिलका दिया गया है खाने के लिए, क्योंकि बकरा अभी बड़ा हो रहा है और इसकी माँ का दूध थोड़ा कम है, तो इसे अलग से दिया गया है खाने के लिए, क्योंकि इसका ग्रोथ बढ़िया हो।